फैक्ट नंबर 1, चूहे और घोड़े कभी उल्टी नहीं करते। फैक्ट नंबर 2, सांप अपनी आंख खोलकर सोते हैं। फैक्ट नंबर 3, मगरमच्छ की पाचन शक्ति इतनी ज्यादा होती है कि वकीलों को भी बचा सकता है। फैक्ट नंबर 4, कुत्ते इंसान से तेज देखते हैं लेकिन वो रंगीन नहीं देख पाते। फैक्ट नंबर 5, उल्लू को केवल नीला रंग ही दिखाई देता है। फैक्ट नंबर 6, दुनिया में थाईलैंड ही एक ऐसा देश है जहाँ सफेद हाथी पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 7, बिच्छू अपनी जिंदगी में केवल एक ही बार बच्चे पैदा करता है और उसके तुरंत बाद मर जाता है। फैक्ट नंबर 8, अमेरिका का कंगारू रेड जिंदगी भर बिना पानी पिए जीता है। फैक्ट नंबर 9, गरनाई मछली एक ऐसी मछली है जो पानी में तैरती है, जमीन पर चलती है और हवा में उड़ती है। फैक्ट नंबर 10, ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली पिट्टा चिड़िया के पंख 9 रंग के होते हैं।